हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है दीपाली कुमारी। हाँ, कल आपको हम वीडियो यूट्यूब पे डाले हैं एलोपैथ का है कफ सिरप। आज हम हेमियोपैथ का कफ सिरप बताएंगे कि हेमियोपैथ में कौन सा कफ सिरप अच्छा होता है, क्या क्या उसका बेनिफिट है, क्या उसका एमआरपी है, उसका नाम पूरा डिटेल आपको बताएंगे आज हम हेमियोपैथ में। अब दिख रहे हैं मेरे हाथ में क्या है, ये वापी कफ सिरप है। ये हेमियोपैथ कफ सिरप है, ये वापी कफ सिरप है। ये बहुत अच्छा कफ सिरप है। इन हेमियोपैथ का इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। बहुत अच्छा कफ सिरप है। इसका इधर लिखा भी है, इसमें क्या क्या दिया रहता है, कॉम्बिनेशन क्या क्या है इसमें पूरा लिखा हुआ है। जस्टिशिया है, ओसिमम है, जिनबेर ऑफिशियल है। इसमें बहुत कुछ मिला रहता है। सारा हेमियोपैथ का है, सारा क्यू है, मदर टीचर है इसमें मिला हुआ। ओसिमम ये तुलसी हुआ, इसमें तुलसी भी डाला हुआ, जिंजर अदरक है इसमें। और भी मतलब खांसी का पूरा है रिलेटेड, ये पूरा लिखा हुआ है इसमें, पूरा कॉम्बिनेशन इसमें बना हुआ है। इसमें अल्कोहल भी 4.54% है, इसमें अल्कोहल मिला हुआ। ये बहुत अच्छा कफ सिरप है। ये बहुत पुराना कफ सिरप है, ये बहुत पुराना है, बहुत सदियों से चला आ रहा है ये हेमियोपैथ। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। बहुत अच्छा कफ सिरप है। इसका ज़्यादा एमआरपी नहीं है, इसका एमआरपी 105 है। इसका डोज भी यहाँ लिखा हुआ है, 1 to 2 टीस्पून्स 3 to 4 times a day as discussed by the फिजिशियन। आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं, आप डायरेक्ट डॉक्टर से बात करके भी इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा कफ सिरप है। 115 ml का ये बोतल है। ये बहुत अच्छा कफ सिरप है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब ये देख सकते हैं। किसी प्रकार का खांसी होता है, इन्फेक्शन के कारण से खांसी हो जाता है, जैसे बारिश का मौसम चल रहा है, बारिश के वजह से सर्दी खांसी जुकाम हो रही है, गले में दर्द हो रहा है, उसके लिए भी बहुत अच्छा ये मेडिसिन है, बहुत बेस्ट मेडिसिन है इसका। वैसे तो दिन में 3 बार लेना चाहिए। लेने से पहले, खाने से पहले इसमें थोड़ा सा पानी भी नहीं इसमें यूज़ होना चाहिए। ये बहुत अच्छा कफ सिरप है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट्स करें। थैंक यू।